और अभी तो रुको, काम करवाना है, एक लेवल ढूंढो तो। भाई एक लेबर या मिस्त्री की जरूरत है आपको। अच्छा। पर यार तेरे को तो खुल्ला की बीमारी है, ठीक हो गई या नहीं? कभी कभी आती है बस खुली को। चल दिखाता हूँ। ठीक है। समझ गया। उतर नीचे, उतर नीचे। अरे यार खाना काम तेरे से बच्चा एक काम नहीं होएगा, चल।